हेलो दोस्तों, आप देख सकते हैं ये कॉफबैक्स डीएक्स है। अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी आ रही है, वो भी सूखी खांसी, तो आप सूखी खांसी में इसका उपयोग कर सकते हैं, जिसमें डेक्सामेथासोन और क्लोफेनामाइड मिलाया जाता है। और इसको डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही यूज़ करें। ज़्यादातर एडल्ट में इसका डोज है 10 ml सुबह, 10 ml शाम, यानी 10 ml सुबह, 10 ml शाम आप इसका यूज़ कर सकते हैं। सिरप पी के आप पानी ना पिएँ, ज़्यादा बेहतर रिज़ल्ट मिलेगा आपको। और किसी डॉक्टर के अकॉर्डिंग ही इसका यूज़ करें। ये सूखी खांसी में ज़्यादातर प्रयोग की जाती है। धन्यवाद।